ये तो टिकटॉक में यार बात ही सबसे बंदा Help! अबे यार कैंपिंग यहाँ तो होगी खोती के बच्चे Help! उधर बैठा चलो रानी जा बस यार नहीं इतना मारा मरा I'm recalling a इसलिए मैं बोल teammate. जियो Thanks. इधर नहीं जा कैंप पर बैठा होता है सर जाओ बड़ी माइनस में करेंगे सर जाने चाहिए मैं क्या Help! बोल रहा हूँ शहर जाने आप अपनी करते जाओ पूरी गेम देख लिया आपने तो ये फिर बात Marked an बताओ enemy's death crate. I'm recalling a teammate. ये चस आ गया ये पूरी गेम देखो Thanks. बोला था सेफ जा सेफ बदला लेना है अच्छा हो ना जो रिवेंज हुई तू कवर जो मैं आंदा मैं आ रिवेंज हुआ चार बंदे ना रुक जा Let's भी go. जाए मैं सेव होना शायद से बैठ Watch out. अच्छा अच्छा जल्दी Watch इधर out. बच गए ठीक है इधर रहते हैं यार थोड़ी वो नॉक हो गया Thank you. Marked a location. रुक जा रे हल्दी पूरा हल्के ढीला बंदा Watch मेरे को out. इसने मुझे मारा था इसको पकड़ो एक और आ रहा है Watch out. Awesome. एक और है दो और है Help. आया खड़ा Marked a है location. तुम के यार वक्त में हमें मेरे सत्तर Watch out. खतरा है नहीं दो बंदे हो रहे हैं Marked a location. प्लीज जो हमें कुछ कॉल करो Watch out. लेकिन हो गए आया घर वाले को लेते हैं धन्य हो गया Watch out. Awesome. हाँ खत्म एक नहीं और हो हो गया हैं बंदे मैं तो बहुत विशाल जाती है तो वो मैंने इधर एक नॉक किया था वो उसने मुझे पहले आते ही मारा था वो जगह तो है पुश पुश ये देखो ये अपन होता हूँ आपका हो जाएगा सही है वो मुझे मार करेगा किधर है बंदा मुझे नहीं पता Watch out. अगर जिस हम बोलो कौन कोई दूर से मारा था मेरा Watch out. इधर भी है एक
मेरे को याद छत क्या हुआ उनका चेंजेस है बात है छत पे नहीं ना वो Watch दूर out! था। वो दूसरा का नहीं है Help! Help! और ना यार ये छत वाले इधर आ इधर आ। ये कुछ रुक जा इधर ही रह। ऐसे हो रहा है हाँ Thank you. इनके तरीके से मार रहे हैं क्या जवाब कुछ और भाई आजा आजा पकड़ो आजा। भाई पकड़ो रात किसने किया ना इसको इधर से निकलो यार इस साइड से। इधर से Thank you. साइड पे हो जाओ। गनेड़ा है। मैं भी बात इतने वाली नहीं I'm out. Need ammo. Watch out! ये गाड़ी पे आया था Awesome. Watch एक out! बंदा Help! चल ओ नहीं यार अभी क्या कर रहा है? तो मैंने तो Mark the रखना किया पीछे location. बाइक नहीं लगा हाँ आया पीछे पर वो सुनो नहीं आता वो। आया ना तो लेंस की टैग है ना तो लेंस की टैग Thank you. ओ यार ये बहुत मैंने कहा आया ये मार इसका ना से रुक Watch out! ये नॉक है नॉक। Excellent work. Awesome. मैं जीत गया Awesome. पकड़ Watch out! दरवाजा बंद कर उधर पीछे बंदे हैं Thank you. वो साइड पे हो इधर से। I need उधर चला जा। consumables. मारते हैं ऐसे ना नहीं किसे करते। चाहिए होगा Thank you. ये पकड़ Watch ये out! ऐसे वाले पे जाते हैं ये वाले ये गाड़ी वाले पे I need consumables. तो यार हेल्प कर देना अगर तू यार एक मैंने दो फेंकी थी उधर में बैंड जी लगा रहा है। चेक इधर आ मैंने दो फेंकी बंदे उतरे होते अंदर। एक नीचे से आ रहा है। Watch out! उधर गया Awesome. Help! नादर इधर आ। Excellent work. नादर हम झूम से जाना। Okay. ध्यान ना नहीं देखो बंदा है। कौन मैच की एक और इसके अलावा। हाँ नाइस। Thank you. पीछे कुछ हो रहा है
अरे हेल्थ किट नहीं होगी मेरे को। नीचे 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 है वो अली। मार जी नहीं है यार। मैंने तीन मारे हैं कभी तो बैठ नहीं बचा। चलो आओ ना लेफ्ट पे ध्यान से सामने हाँ क्लियर है। कोई नहीं पता इधर का नहीं पता मैंने वहाँ नीचे मारे हैं Okay. just किया है ये मैं तो देखो किसी को मार्शल ऊपर जाने का कोई तरीका होता है जैसे छत पे मेन पे बचना पीछे वो यार वॉइस क्लिक हो जाती है। No. इसकी मेरी आवाज गेम में जल्दी जल्दी ना गेम की आवाज बंद हो जाती ये तो कहते हैं बात सुनते थे मेरा बात नहीं ये वाली क्वेश्चन होता है राइट ये ऊपर है ये वाली क्या है Watch out. ये वाली बंदा Marked a location. अब आवाज है साथ में गाड़ी ये तो गाड़ी Watch out. Help. यार ये तो देखिए इधर क्या कर रहा है पूरी सुंदर लगाई है है। वो ना आवाज क्लिक हो जाती है मेरी। नहीं सुंदर लगा देते हैं पूरी सुंदर लगाई हुई है हाँ जोन में है। Awesome. नहीं भाग गया यार गलत है गलत है Awesome. ऊपर वाला Watch नॉक है। out. ये राइट है Watch out. जोन में है। लेफ्ट से फ्लैंक करके जाओ नीचे से जाओ Help. Watch out. ये है यार अभी मैंने कहा वेल फिनिश Awesome. मैं तो कहते हैं charge भाई रिवाइव छोड़ ना तो रिवाइव छोड़ नहीं बस नहीं मार दो Thank you. Awesome. खाओ मैं कोई नहीं खाऊं। मैं रोटी नहीं खाऊं। बारी रखी है। गाइड वाले आएंगे ध्यान। सही से लेफ्ट से फ्लैंक करके जाओ गाड़ी के लेफ्ट से फ्लैंक करके जाओ देख के किसी दूसरे ढंग पे जोन में क्या है? Awesome. जोन वाले ढंग पे चल रहा है इजी है वेट करो जोन में वेट कर चला पुलिस इधर बंदा। Watch out. ऐसे में तो बेहतर होगा मुझे अपने शोर को सब बताना पड़ेगा मैंने कह दिया ना ऐसा बिल्कुल कुछ नहीं होगा तुम देखो ना ये जवाब नहीं दे
Awesome. We're the best. We're the best. We're the best.